मेरे नबी ने फरमाया, फातिमा अली से कोई ऐसी चीज न मांगना। लेकिन बाप कैसे होने चाहिए? अली से कोई ऐसी चीज न मांगना जो तुझे मालूम हो कि वो अली के पास नहीं है। कोई ऐसा मुतालबा नहीं करना अपने शौहर से जिसका तुझे इल्म है कि वो शौहर के पास नहीं है, ताकि शौहर के दिल को ये मलाल ना हो कि काश मेरे पास होती तो मैंने अपनी बीवी को देने दी। कभी उसको शर्मिंदा मत होने देना, कभी उसके जो है फख्र को ठेस नहीं पहुंचने देना, कभी उसको परेशान करने की कोशिश न करना, हमेशा खुशियां बांटने का मिजाज पैदा करना।